ગુજરાત ભરના તાજા અને સચોટ સમાચાર મેળવવા માટે અમારી રાષ્ટ્રીય સમાચાર ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ કરો અને બેલ આઇકન પર ક્લિક કરો સુરત મહાનગરપાલિકા દ્વારા માસ ટ્રાન્સપોર્ટેશનને લઈને કરોડો રૂપિયા ખર્ચવામાં આવતા હોય છે સિટી બસ અને વીઆરટીએસ બસ પાછળ કરોડો રૂપિયાનો ખર્ચ કોર્પોરેશનને વર્ષોથી માથે પડી રહ્યો છે છતાં પણ લોકોની સુવિધા માટે આ સેવા કોર્પોરેશન દ્વારા આપવામાં આવી રહી છે પરંતુ આ તમામ બાબતો વચ્ચે કોન્ટ્રાક્ટરો મોટી કટકી કરી જતા હોય તેવી પણ એક શંકા ઊભી થઈ છે અધિકારીઓને કોન્ટ્રાક્ટરોની મિલીભગતને કારણે લોકોની મુશ્કેલીમાં વધારો થતો રહે છે ત્યારે આજે સિટી બસના ડ્રાઈવરો વધુ પગાર આપવાની માંગણી સાથે એકાએક હડતાલ પર ઉતરી ગયા છે આથી લોકોની મુશ્કેલી વધી છે મેરા નામ હે મોહમ્મદ વસીમ વિરોધ એ ચાલુ હે પગાર કે બારે મેં કે ભાઈ સબ ડ્રાઈવર કી સેલેરી બઢાઓ सोलह घंटे की जगह आठ घंटे की बावीस हजार पगार कीजिए सब हड़ताल खत्म हो जाएगी किस तरह से कितने कितने लोग हो और क्या पूरी डिमांड सबकी डिमांड वही है पगार की दूसरा कोई डिमांड नहीं है और जो भी ऑब्जेक्शन होता है भाई कोई बाइक वाला कोई टेम्पो वाला कोई साइकिल वाला घुसता है तो ये लोग ऑब्जेक्शन नहीं लेते हमारा ये कहना है कि भाई कुछ ऑब्जेक्शन लो ये ड्रावर की पगार काटते कुछ हो गया तो कम ज्यादा और ड्रावर तो

ड्राइवर ओएज करवाने रह से आ प्रकार ने सत्ता दिशाओं ए चिमकी आपवाने साथेच ड्राइवरों नी स्थिति कफोड़ी बनी गई छे ड्राइवरों ए आज ए सिटी बस न चलावानो निर्णय लीदो छे या मैं श्री मारुति ट्रेवल्स में ड्राइवर हूँ ड्राइवरी करता हूँ तो हम लोग की ये हड़ताल जो चालू है ये पगार के वजह से और सेफ्टी के वजह से चालू है इनका कहने का मतलब है जो अभी ये कानून लगाए हैं मैसेज हम लोग के ग्रुप में डाले हैं उस मैसेज को पढ़ के सब लोगों का दिमाग उसमें हिल गया है क्योंकि कोई सीधा मैसेज डाले हैं कि कोई भी एक्सीडेंट होगा तो उसका पूरा खर्चा ड्राइवर भरेगा सेंट्रल गवर्नमेंट के तरफ से बताते हैं पास हुआ है दस साल की सा, दस साल की जेल और दस लाख रुपया भर जुर्माना भरना पड़ेगा तो हम लोग बीस हज़ार की नौकरी करने वाले दस दस लाख रुपया कहाँ से भरेंगे तो कंपनी बोलती है इसका कंपनी कोई कुछ नहीं भरेगा डायरेक्ट तुमको भरना पड़ेगा तो हमको सेफ्टी दे और फिर हमारा पगार बढ़ाएं तो ड्राइवर पूरी की पूरी गाड़ी खत्म खड़ी हो चुकी है सत्तर गाड़ी थी सत्तरों गाड़ी की पूरी गाड़ी खत्म हो चुकी है पूरी लाइन से गाड़ियाँ बाहर लगी है अंदर लगी हुई है कितनी बढ़ चुकी है पगार की हमारी जो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से पगार इशू होता है हमको वो पगार चाहिए तुलसी शर्मा साथ राष्ट्रीय समाचार सूरत you <laughs>